अरे वसीर भाई, एक बात पूछो, क्या बताओगे भाई? हाँ हाँ भाई पूछो, कुछ बताने लायक होगा तो क्यों नहीं बताएंगे यार, तुम्हारे लिए तो खड़े हैं हम इधर। अरे वसीर भाई, ये फ्री फायर मैक्स के बारे में पूछना था यार। हाँ तो पूछो ना भाई, किसने मना किया यार? अगर मुझे पता होगा तो मैं बताऊंगा, नहीं पता होगा तो ढूंढ के बता दूंगा। वसीर भाई, ये फ्री फायर मैक्स करके फायदा है क्या कुछ? क्योंकि यार इसको मैंने डाउनलोड करके देखा, ये तो सेम फ्री फायर की तरह है यार। हाँ भाई, तो फ्री फायर मैक्स है तो फ्री फायर की तरह ही तो होगा ना। अरे वसीर भाई, मेरे बोलने का मतलब है, जब ये सेम फ्री फायर की तरह है तो इसको बनाया क्यों फ्री फायर मैक्स? ऊपर से फ्री फायर मैक्स में कुछ समझ भी नहीं आ रहा यार, थोड़ी अजीब अजीब आवाजें डाल रखी है। हाँ भाई मुझे पता है, थोड़ा साउंड इफेक्ट उसमें अलग लग रहा है यार। उसके साउंड ऐसे इसलिए बना रखी है क्योंकि जो बंदे पबजी खेल के आए तो वो लोग डायरेक्ट फ्री फायर मैक्स में घुसे, और फ्री फायर मैक्स में जैसी साउंड इफेक्ट है वैसी पबजी में भी है और बैटल रॉयल में भी है। अच्छा भाई, अब समझा मैं यार।